हेलो जी, प्लीज पिकअप द कॉल। राधे राधे। कोई आपको तहे दिल से याद किए हैं? आपकी फ़ोन की रिंग बज रही है। मिस्टर, आप किस काम में व्यस्त हैं? कृपया 2 मिनट टाइम निकाल कर बात कर लीजिए। आपके चाहने वाले का कॉल आया है, नहीं तो कॉल कट जाएगी। मिस्टर, आपकी फ़ोन की रिंग बहुत देर से बज रही है। मिस्टर, प्लीज पिकअप द कॉल। जितना जल्द हो सके कॉल उठाइए और बात कर लीजिए।